गाइज आज सुबह सुबह मैं गेम में गया और मेरी गेम में आया एक 9 साल का बच्चा और उसने मुझसे क्या बोला आप खुद ही सुन लो। अरे नितिन भाई, आप तो वही हो ना जो यूट्यूब पे वीडियो डालते हो। सभी लोग राजस्टार और बड़े बड़े यूट्यूबर को जानते हैं। मेरा गेम प्ले उनसे भी अच्छा है, एक बार देख लो प्लीज। और गाइज इस क्यूट से बच्चे के लिए हम जोन में एलिमिनेट हो जाते हैं और इसकी आवाज से तो ये बहुत ही ज्यादा छोटा बच्चा लग रहा है। खैर वो सब छोड़ो, इसका गेम प्ले देखते हैं कि कैसा खेलता है। ओ भाई ये कैसे ऐड मार दिया भाई इसने। अरे भाई तू बच्चा